एक्सोटिक वेज को सौते करूँगा अभी मैं बटर में। एक्सोटिक वेज ऑमलेट में ये वेजिस आप देख सकते हो। नहीं सर, किसमें से कौन से वेजिटेबल्स है ये? इसमें रेड पेपर, ग्रीन पेपर है, ब्रोकली है, बेबी कॉर्न है और जुकीनी है और मशरूम है, बट वो ऑप्शनल है। वो जिसको नहीं चाहिए होता है वो ज़्यादा ऐसे वेजिस है कि कोई पसंद नहीं करता, तो वो मैं अलग से रखता हूँ। वो अगर किसी को चाहिए होता है तो मैं ऐड ऑन कर देता हूँ। तो गाइस हमारे 2 एक्सोटिक ऑमलेट के लिए ये वेजिटेबल सौते हो रहा है। कॉर्न है, ब्रोकली है, ये ब्लैक पेपर डाला इन्होंने, और रेड एंड येलो बेल पेपर दिया है। बस इस पे मसाला है ये। इससे भी अपना एड्रेस बताना तुम। ये होम साइंस का जो कमेटी वर्क का गेट है उसके लेन में है। प्रतापगंज जाने की गली आती है, स्टेशन तक ले जाती है गली, उसके बाद एड्रेस बाहर ही है। फिर कैसे आप सुबह के टाइम पे कब कमाटी बाग के पास हो तो आपको ये आराम से मिल जाएगा। और टाइमिंग क्या रहता है? 6 o'clock to 9:30। और मंडे को छुट्टी रहती है? मंडे को छुट्टी रहती है, बट फिलहाल अभी ठंड का टाइम है तो अभी मैं आता हूँ रोज़ मंडे को। ओके, तो गाइस आप रोज़ यहाँ पे आ सकते हो। तो ये ब्रेड के 4 पीस हो रहा है। गाइस इस पे अब चीज़ भी आ रहा है। अगर आप ये ऑप्शनल है, आपको अगर चीज़ चाहिए हो तो आप ले सकते हो। और इसका प्राइस क्या है? इसका 30 रुपीज़ है। 30 रुपीज़। और टोटल प्राइस?
इसका टोटल प्राइस होगा विद चीज़ 180 रुपीज़ एंड विदाउट चीज़ 150। विदाउट चीज़ बटर में 150 एंड विद चीज़ 180। गाइस आप देख सकते हो यहाँ पे अमूल का बटर, अमूल का चीज़ ही यूज़ होता है। तो भी 5 टॉर्च से ये चीज़ मेल्ट कर रहे हैं।